ये गोडरेज का मशीन है। तो दोनों ऐसी इंस्टॉलेशन करके गया, ज़्यादा दिन नहीं हुआ, 2 महीना हो गया है। इसका पाइपिंग देखो किस तरह पाइपिंग है। ये पाइपिंग है, पाइपिंग का देख सकते हो। आगे भी एक तो है, ये भी इसका सेम प्रॉब्लम है। इसका पाइपिंग सेम दिक्कत है। अभी इसको खोलकर नीचे लगाएंगे इधर दोनों।